यात्रा के सीरीज में आज फिर से हम एक युवा की बदलाव की कहानी लेकर के आपके बीच में हैं। और दलित आवाज यात्रा रोज ऐसे युवाओं के साथ बातचीत कर रही है, युवाओं के साथ मिल रही है, युवाओं के अनुभव को देख रही है। क्योंकि दलित आवाज यात्रा की टीम पूरा गांव-गांव में जो भ्रमण कर रही है, उत्तर प्रदेश के अलग अलग गाँव में, अलग अलग जिलों में। आज हमारे बीच में एक युवा साथी हैं जो कि अपने गाँव में एक बड़ा अनूठा प्रयास कर रहे हैं। गाँव में एक राजनीतिक सोच, एक सामाजिक सोच, एक शैक्षिक सोच के साथ काम कर रहे हैं। हमारे बीच में अजीत सिंह है। मैं अजीत, आप हमारे इस टीम के साथ जुड़े, दलित आवाज यात्रा के साथ, इस पैनल के साथ जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप थोड़ा बताएंगे आप किस गांव से आते हैं, आप उस गांव में कैसे प्रयास कर रहे हैं, क्या आपके अनुभव हैं, आप हमारे साथ जुड़े हैं। साथियों जय भीम। मेरा नाम अजीत सिंह है, मैं ग्राम दमराज से हूँ। मेरे गांव में कुछ भ्रमित लोग हैं जिन लोगों ने हमारे दलित समाज को भ्रमित कर दिया है और वो उनके साथ भेदभाव करते हैं, उनके साथ अनूठा प्रयास करते हैं, उनके साथ हो रहे अत्याचारों पे कोई ध्यान नहीं देता है। ऐसे ही लोग, तो हमने अपने गांव में एक सामुदायिक शिक्षा केंद्र खोला है जिसमें जय भीम एजुकेशन सेंटर उसका नाम रखा है, जिसमें हम दलित बच्चों को, लगभग 35 बच्चों को दलित समुदाय से, एससी समुदाय से, ओबीसी समुदाय से, मुस्लिम समुदाय से, उन लोगों को पढ़ाते हैं और उन लोगों को संविधान के बारे में बताते हैं, उनके क्या अधिकार हैं, उनके क्या अधिकार। तो आप ये सब काम जो करने लगे, आप बड़ी बात कर रहे हैं, संविधान को बताते हैं, क्योंकि संविधान को तो लोग आज जलाने की कोशिश कर रहे हैं और इस तरीके के हालात हैं। कहाँ से आपको प्रेरणा मिली और आपने कैसे ये शुरू किया? हमारे गाँव में बुंदेलखंड दलित अधिकार मंच के साथियों ने काम करना स्टार्ट किया, जिससे हम भी मीटिंग में जाते थे और हमें भी लगता था कि यार ये कोई दलितों की आवाज कोई कहने वाला है। तो इसमें कुलदीप कुमार बौद्ध की बात हमें सुन के बहुत अच्छा लगा और इसलिए हम इस बुंदेलखंड दलित अधिकार मंच में जुड़ गए। और जब जुड़े तो उसमें पता लगा कि हमारे दलितों की आवाज को कोई भी कह रहा है, तो उसके लिए हमें जो है वहां से बहुत अच्छी प्रेरणा मिली। और मुझे एक चीज और बताइए अजीत भाई, कि जब आपने दलितों की आवाज को गांव में उठाना शुरू किया तो किस तरीके के चैलेंज आपको, निश्चित तौर से कोई ना कोई चैलेंज जरूर मिला। जब हमने अपने दलित समाज की बात को उठाना चालू किया तो हमारे सामने लोगों ने हस्तक्षेप किया, विरोध किया हमारा कि आप दलितों की आवाज क्यों उठाते हो। तो हमने कहा उनका हक है, उनका अधिकार है, उन्हें दिलाने के लिए करते हैं। तो लोगों ने बीच में बहुत सारी विविधाएं पैदा की, लेकिन हम उससे हार ही नहीं माने। अपनी बात को हमने अपने उरई तक पहुंचाई, उरई से लेके अपने डिस्ट्रिक्ट लेवल पर पहुंचाई और उत्तर प्रदेश के जो है अपने लखनऊ तक भेजी। अजीत भाई, एक बात और मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि आप जैसे युवा साथी एक बड़ा अच्छा सा कुर्ता पहन के हमारे बीच में बैठे हैं। आपका क्या यही ड्रेसअप रहता है और आज आप एक लाल कुर्ता में हमारे बीच में पहुंचे हैं। लाल जो एक क्रांति की मिसाल कायम करता है, इसके पीछे की कुछ वजह है या फिर शौक है? इसका वजह है, लाल जो कुर्ता जो हमारा, ये बौद्धिस्ट कलर है। और जो बौद्धिस्ट कलर है तो बौद्ध भगवान जी, जो बौद्ध जी की है, वही सबको समानता का प्रतीक देते हैं इसलिए। और ये अब हमारी ये जो ड्रेस है इसको हम इसलिए पहनते हैं कि ये ड्रेस मुझे बहुत पसंद आती है। और अगर राजनीति में इसका लिया जाए नाम, तो राजनीति सभी जो है उसकी चाबी रहती है, इसलिए हम। तो आप राजनीति को लेकर क्या सोच रहे हैं? आपने एक नया सवाल उठाया है और हम लोग दलित आवाज यात्रा में दलितों की आवाज को पूरे देश के सामने लेके जा रहे हैं। और राजनीति को आप कैसे देखते हैं और दलितों के एंगल से, दलित युवा के एंगल से? राजनीति में इसलिए देखते हैं क्योंकि अभी कोई भी अगर मंत्री हो या कोई नेता हो तो वो दलितों की आवाज को नहीं सुनता है। अगर हम दलितों में, हमारी समाज में अगर कोई हम लोगों से नेता बनता है तो हम लोग सबसे पहले दलित मुद्दे को ही उठाएंगे। बिल्कुल। तो अभी आप दलित आवाज यात्रा के साथ भी जुड़े हैं, जो दिन रात गांव में जाकर के दलितों की आवाज उठा रही है, उसको आप कैसे देखते हैं? ये जो 15 अगस्त से 26 नवंबर तक का ये जो संविधान दिवस तक का ये 100 दिन का कैंपेन चल रहा है, उसमें हम लोगों का बहुत अच्छा सहयोग है। हम लोग भी समझ आए कि ये दलित अधिकार मंच से ये दलित यात्रा की जा रही है और इसमें लगातार 100 दिन का कैंपेन चलेगा, जिसमें हमारे यूथ ग्रुप के लोग मौजूद रहेंगे। बिल्कुल। अजीत ने जो अपने अनुभव शेयर किए हैं कि दलित युवा मौजूद रहेंगे और निश्चित तौर से दलित आवाज यात्रा के साथ दिन रात लोग जुड़ रहे हैं। लोग फोन पे संपर्क कर रहे हैं, लोग व्हाट्सएप पे जा रहे हैं, लोग फेसबुक पे जा रहे हैं, लोग ट्विटर पे जा रहे हैं और एक बड़ा समर्थन मिल रहा है। क्योंकि यूथ जब अपनी आवाज उठाता है, यूथ जब अपनी आवाज को गांव से बुलंद करता है, और दलित आवाज यात्रा की यही कोशिश है कि गांव में संघर्ष करने वाले, क्योंकि जब तक गांव में परिवर्तन नहीं दिखेगा, ये देश का परिवर्तन कहाँ दिखेगा। और अजीत जैसे युवा जो गांव में रह के राजनीति की बात कर रहे हैं, राजनीति की सोच रखते हैं, निश्चित तौर से इस देश को एक बड़ा मैसेज जरूर मिलने वाला है। आप जरूर हमारे साथ जुड़िए। दलित आवाज यात्रा की टीम
आपको रोज एक नए युवा के साथ एक नई कहानी, बदलाव की कहानी, जो गांव में बदलाव कर रहे हैं उसको आपके लेकर के आपके बीच में आएगा। मैं कुलदीप कुमार बौद्ध, दलित आवाज यात्रा, यूपी।